हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मैक्स फार्मासिस्ट यूट्यूब चैनल में। मैं आपका दोस्त, आपका होस्ट DRX मोहम्मद अमन एक बार फिर से लेकर आया हूं आपके लिए एक और नए प्रोडक्ट की जानकारी। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एल कफ सिरप के बारे में। तो एल कफ सिरप का नाम आपने एक बार जरूर सुना होगा और एल कफ सिरप के बारे में आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए। तो आज की इस वीडियो में हम एल कफ सिरप के बारे में पूरी जानकारी हासिल करेंगे। दोस्तों, हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहिए और अगर आप चैनल पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को प्रेस कर दे, क्योंकि मैं हमेशा आपके लिए ऐसे ही प्रोडक्ट्स की सही जानकारी लाता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट करे बात करते हैं एल कफ सिरप के बारे में। तो एल कफ सिरप का नाम आपने सुन रखा होगा, साथ ही साथ आपने एक आध बार एल कफ सिरप जो है इसका इस्तेमाल भी आप कर चुके होंगे एक आध बार, लेकिन आपको इसकी पूरी सही जानकारी होना चाहिए। तो चलिए आज की इस वीडियो में मैं आपको एल कफ सिरप के बारे में पूरी जानकारी देता हूं। तो सबसे पहले हम एल कफ सिरप के बारे में बात कर लेते हैं। तो एल कफ सिरप का नाम एल कफ प्लस कफ सिरप है, ठीक है। और इसके कंपोजिशंस के बारे में बात कर लेते हैं कि इसके अंदर कौन कौन सी मेडिसिन, कौन कौन से कंपोजिशंस ऐड हैं और उनके क्या क्या काम है। तो दोस्तों, ये 3 मेडिसिन का कंपोजिशंस है, यानी कि इसमें 3 कंपाउंड्स ऐड हैं और तीनों के अलग अलग अपने काम हैं। तो हम बारीकी से एक एक कंपाउंड के बारे में जानेंगे कि हर एक कंपाउंड का क्या क्या काम है और ये किस किस लिए इस्तेमाल हो सकते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर सबसे पहले गुआफेंसिन ऐड है। तो जो गुआफेंसिन है ये आपको मैं बता दूं सबसे पहले कि इसके अंदर कितने मतलब मिलीग्राम ऐड है। तो गुआफेंसिन जो है वो इसमें 50 मिलीग्राम ऐड है, यानी कि 50 mg इसके अंदर इंडियन फार्माकोपिया के अनुसार इसके अंदर ऐड है। और गुआफेंसिन का काम क्या है? तो गुआफेंसिन एक एक्सपेक्टोरेंट है, ठीक है। एक्सपेक्टोरेंट है यानी कि किसी चीज को ये बाहर निकालता है। ये किस तरीके से बाहर निकालता है? ये जो है आपके अंदर जो म्यूकस होता है, जो बलगम होता है, उस बलगम की जो चिपकन होती है, उसकी स्टिकीनेस होती है, ये उसको कम करता है और उसको बाहर निकलने में मदद करता है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं इसके दूसरी मेडिसिन के बारे में। तो दूसरी मेडिसिन इसके अंदर टर्बोटालिन सल्फेट है, जो इंडियन फार्माकोपिया के अनुसार 1.025 मिलीग्राम इसके अंदर ऐड है। टर्बोटालिन जो है वो एक ब्रोंकोडाइलेटर है, यानी कि हमारे जो ब्रोंकोल्स होते हैं उनको डायलेट करता है, ठीक है। ये आपकी जो मसल्स होती हैं, ब्रोंकस की मसल्स जो होती हैं आपके मतलब फेफड़ों के अंदर, लंग्स के अंदर, ये उनको डायलेट करता है, ठीक है, उनको रिलैक्स करता है, जिनकी वजह से जो आपकी मतलब नसें, मतलब आपकी जो फेफड़ों के नलियां जो होती हैं, आपकी श्वास नलियां, वो चौड़ी हो जाती हैं, जिससे सांस लेने में आसानी होती है और सांस की परेशानी नहीं होती है इससे, ठीक है। आप जो है ब्रीथ इससे आसानी से ले सकते हैं, रिलैक्स होकर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। टर्बोटालिन इसलिए काम आता है, ठीक है। अब हम तीसरी मेडिसिन की बात कर लेते हैं। तीसरी मेडिसिन इसके अंदर ब्रोमैक्सिन ऐड है। तो ब्रोमैक्सिन जो है हाइड्रोक्लोराइड इंडियन फार्माकोपिया के अनुसार 2 mg इसके अंदर ऐड है। ब्रोमैक्सिन एक म्यूकोलाइटिक ड्रग है। म्यूकोलाइटिक जो है वो आपके जो म्यूकस होता है, जो बलगम होता है, उसको लूज करती है, थिन करता है, बलगम को पतला और लूज बनाता है, जिसकी वजह से वो आसानी से खांसी के द्वारा बाहर आ सके, ठीक है। तो ये तीनों मेडिसिन के ये काम है। अब हम बात कर लेते हैं इसके साइड इफेक्ट्स के बारे में। तो दोस्तों, इसके साइड इफेक्ट्स नोजिया, डायरिया, ब्लोटिंग, वॉमिटिंग, स्टमक पेन एक्सेट्रा, इसके कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। जब आप इसका इस्तेमाल कर रहे हैं जो ये परेशानी आपको कुछ देखने को मिल सकती है, ज़्यादातर देखने को मिलती नहीं है, लेकिन अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम हो रही है तो आपको इसके साइड इफेक्ट हो रहे हैं तो आप तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क कीजिए। हम इसके यूजेस की बात कर लेते हैं। तो जो एल कफ सिरप है वो आपका मतलब जिनको खांसी कफ वगैरह आती है उनके लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये ज़्यादातर जिनको बलगम वाली खांसी है उनके लिए इस्तेमाल होता है, और जिनको सांस की प्रॉब्लम है उनके लिए भी इसको इस्तेमाल कर लेते हैं। जिनके फेफड़ों में ज़्यादा बलगम जमा हुआ है वो भी इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। हम इसकी कंपनी के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये एलकम लैबोरेटरीज लिमिटेड द्वारा मैन्युफैक्चर है, जो कि इंडिया में एक बढ़िया कंपनी है, ठीक है। इसका हिमाचल प्रदेश में आपको इसका ऑफिस मिलेगा, ठीक है। तो वहाँ पे ये मैन्युफैक्चर की जाती है, काफ़ी बढ़िया नामी कंपनी है एलकम, ठीक है। अब हम इसकी MRP की बात कर लेते हैं। दोस्तों, इसकी MRP 50 रुपीज़ है। ये 50 रुपये का आपको 100 ml सिरप किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से उपलब्ध मिल जाएगा। हम बात कर लेते हैं कि आपको इसको इस्तेमाल कैसे करना है। तो दोस्तों, इसका इस्तेमाल आप बच्चों से लेकर बुजुर्गों तक सबको इसका इस्तेमाल करा सकते हैं। जो बच्चे 10 साल से ऊपर हैं उनको ये सिरप 5 ml
5 ml दिन में 2 बार दे सकते हैं। और जो आपके 15 साल से ऊपर हैं उनको आप 10 ml दिन में 2 बार, या 18 साल से ऊपर हैं उनको 10 ml दिन में 3 बार इस्तेमाल करा सकते हैं। ठीक है, इस तरीके से आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इस सिरप का इस्तेमाल गर्म पानी के साथ, गुनगुने पानी के साथ करेंगे तो आपको ज़्यादा फायदा होगा। तो जाहिर सी बात है दोस्तों, आज की वीडियो में आपको एल-कफ कफ सिरप के बारे में पूरी जानकारी मिल गई होगी। तो वीडियो अगर पसंद आई है तो वीडियो को शेयर करें और लोगों को इसकी जानकारी पहुँचाएँ, और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, और चैनल पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।